हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। जैसे कि आप देख रहे होंगे, आज हम एक चीज़ की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं जिससे हम पबजी आसानी से खेल सकते हैं। देखिए, अभी दिखाता हूँ मैं। देखिए, हमने ये पेटीएम से मंगाया है। यह हमें 99 रुपीज़ का पड़ा है। डॉक्स डट्स मोड रस्सी इंट्स, देखिए सब कुछ है। अब मैं आपको खोल करके दिखा देता हूँ, पढ़ लेता हूँ। देखिए, हमको ये डिब्बा मिला है, डब्बा है। हम खोलते हैं। देखिए, हमारे सामने क्या आ चुका है, आप देख लीजिए। कितनी अच्छी चीज़ है। हमें गोली चलानी हो तो ये दबेगा। देखिए, हमको 2 मिले हैं 99 रुपीज़ में। और क्या चाहिए आपको। देखिए, देखिए आपको हम चेक करके दिखा देते हैं। अभी हम अपना गेम ऑन करेंगे, पबजी अभी चलाएंगे। अभी सेटिंग करेंगे, सेटिंग करके सब कुछ दिखाएंगे। ठीक है भाई।